अच्छा, कभी भी आपने जो है वो दो यूविंग को अपने आपस में नहीं लगाना पेयर अप के लिए, ठीक है। अगर इनको आप पेयर अप पे लगाएंगे तो इनके बाद जो बच्चे निकलेंगे ना, तो उसके जो फैदर होंगे वो ब्रोकन फैदर होंगे और वो बर्ड आपके उड़ नहीं सकेंगे। मोस्टली उनको ब्रीडिंग में भी प्रॉब्लम होती है। तो क्या करना है आपने, कभी भी आपने इस तरह के दो बर्ड आपस में पेयर अप नहीं लगाने, ठीक है। क्योंकि यूविंग की निशानी ये होती है, देखें ये इसके जो कलर होते हैं ना, बीच में येलो होगा और साइडों पे जो होगा ये ग्रीन रंग का निशान होगा, ठीक है। ग्रीन रंग के इसके पैटर्न होंगे यहाँ पे, जैसे ये यूविंग की निशानी, ठीक है, यूविंग ऑफलाइन की। तो कभी भी आपने इस तरह का बर्ड जो है वो आपस में सेम बर्ड के साथ नहीं लगाना। जब भी लगाएं, अगर आप ऑफलाइन सीरीज़ में लगा रहे हैं तो एक ग्रीन ऑफलाइन लगाएं और एक यूविंग ऑफलाइन लगाएं। और इसको इसके अलावा जो है वो आपने इसको सिंपल यूविंग भी नहीं लगाना, मतलब ग्रीन यूविंग जो सिंपल होता है ना, वो भी आपस में नहीं लगाना, ठीक है। यूविंग टू यूविंग पेयरिंग नहीं करनी आपने कभी भी।